एक बिल्ली का परिवार था। वहाँ हमेशा पति और बेटा आराम से पड़े रहते थे। मादा बिल्ली प्रेग्नेंट थी। वह खाना बनाकर पति और बेटे को खिलाती और सबका ध्यान रखती। वह जमीन भी पोंछती थी। पति और बेटा सोफे पर आराम से बैठकर खा रहे थे, जबकि वह बर्तन धोकर, कपड़े सुखाकर घर साफ कर रही थी। जैसे ही वह ऊपर से सीढ़ियां उतर रही थी, उसका पैर फिसल गया और वह बेहोश होकर गिर पड़ी। पति और बेटा दौड़कर आए और उसे सहारा देकर शांत करने लगे।